कहानी नन्ही चिड़िया और जादुई बाग। एक छोटे से गांव में एक नन्ही चिड़िया रहती थी जिसका नाम चिरपटी था। चिरपटी का सपना था कि वह एक दिन जादुई बाग देखे जिसमें सभी रंग बिरंगे फूल और चमत्कारी फल होते हैं। एक दिन चिरपटी ने सुना कि गांव के पास एक जादुई बाग है, लेकिन उसे वहां कैसे पहुंचना है ये कोई नहीं जानता। चिरपटी ने तय किया कि वह इस जादुई बाग को खोजेगी। चिरपटी ने अपनी उड़ान शुरू की और हरे भरे जंगलों, बहते नदियों और ऊंची पहाड़ियों को पार किया। रास्ते में उसे बहुत सारी चिड़ियां, तितलियां और अन्य जानवर मिले, लेकिन किसी को भी जादुई बाग के बारे में जानकारी नहीं थी।